हेलो फ्रेंड्स, आज के मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप एरोप्लेन मोड में इंटरनेट कैसे यूज़ कर सकते हो। इसके लिए आप चैनल वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। जो भी मैं लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूं वो आप देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हाँ, आपको एरोप्लेन मोड में इंटरनेट चालू करने के लिए आपको एक कोड अप्लाई करना पड़ेगा और उस कोड में डेटा इनेबल करना पड़ेगा। तो इसके लिए एक कोड है *4636##, ठीक है। फिर आपके कौन से सिम में इंटरनेट चालू है, तो मेरा सिम 2 में चालू है, तो मैं फ़ोन इन्फॉर्मेशन 2 में जाऊँ, ठीक है। तो मोबाइल रेडियो पावर ऑन कर देना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, मैं अभी एरोप्लेन मोड कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद देखते हैं कि इंटरनेट चल रहा है कि नहीं चल रहा है। एक बार फिर से सेटिंग देख लेते हैं उसका। *4636##, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए देखते हैं अभी वापस से। ओके फ्रेंड्स, देखिए इंटरनेट ये एरोप्लेन मोड में है और अभी नेट चल रहा है। So friends, subscribe my channel for new updates, and please, do you have any query for this video? Please comment below section. Thank you friends.